तो भारत और अमेरिका अब आतंकवाद के खिलाफ मिलकर लड़ेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के बीच इस्लामिक आतंकवाद को मिलकर खत्म करने की सहमति बनी है। प्रधानमंत्री मोदी और राष्ट्रपति ट्रंप ने आतंकवाद और उनके सुरक्षित ठिकानों को तबाह करने का संकल्प लिया है। पीएम मोदी और राष्ट्रपति ट्रंप के बीच करीब आधे घंटे की चर्चा हुई, जिसके बाद दोनों ने साझा बयान जारी किया। दोनों ने जहां दोस्ती की नई शुरुआत का जिक्र किया, वहीं भारत और अमेरिका के बीच रक्षा सहयोग को बढ़ाने की बात भी की। पीएम मोदी ने आतंकवाद के खिलाफ मिलकर लड़ने की बात कही, साथ ही राष्ट्रपति ट्रंप को भारत आने का न्योता भी दिया। आज अपनी मीटिंग में हमने टेररिज्म, एक्सट्रीमिज्म और रेडिकलाइजेशन से पूरे विश्व में उत्पन्न गंभीर चुनौतियों पर चर्चा की तथा इसमें अपने सहयोग को बढ़ाने पर भी सहमति बनाई। आतंकवाद से लड़ना और आतंकवादियों को सुरक्षित पनाहगाहों को समाप्त करना हमारी सहभागिता का एक महत्वपूर्ण भाग होगा। हम आतंकवादी संगठनों से जुड़ी हुई समान चिंताओं के संबंध में इंटेलिजेंस और सूचना के आदान प्रदान को बढ़ाएंगे तथा पॉलिसी कोऑर्डिनेशन को यथासंभव गहरा करेंगे।